खाली पेट से आवाज़ क्यों आती है? और क्या आप जानते हो इंडिया में मोबाइल फ़ोन नंबर्स 10 डिजिट्स के क्यों होते हैं? और आखिर डॉक्यूमेंट फाइल्स पे इन नंबर्स का क्या मतलब होता है? ऐसे माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहना। नंबर 10, क्या आप जानते हो जिन LPG सिलेंडर्स का हम घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं उनमें जो LPG गैस यूज़ होती है उसकी अपनी कोई स्मेल नहीं होती। LPG गैस सिलेंडर में इथाइल मेरकैप्टन नाम की एक गैस को मिलाया जाता है ताकि गैस लीक होने पर हमें गैस की स्मेल से उसकी लीकेज का पता लग सके। नंबर 9, दोस्तों क्या आप जानते हो इंडिया में सभी मोबाइल नंबर्स के 10 डिजिट्स ही क्यों होते हैं? अगर किसी मोबाइल नंबर में 9 डिजिट्स होते हैं तो उससे 100 करोड़ अलग अलग कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हो इंडिया की पॉपुलेशन 100 करोड़ से ज़्यादा है, इसीलिए 10 डिजिट वाले मोबाइल नंबर को यूज़ किया जाता है, क्योंकि 10 डिजिट मोबाइल नंबर के 1000 करोड़ अलग अलग कॉम्बिनेशन बन सकते हैं और 1000 करोड़ अलग अलग कॉम्बिनेशन होने की वजह से हर एक को अलग अलग मोबाइल नंबर मिल सकता है। लेकिन फ्यूचर में पॉपुलेशन बढ़ने के साथ ही हमारा मोबाइल नंबर 11 डिजिट्स का हो जाएगा। आई होप आप इससे अच्छे से समझे होंगे। नंबर 8, क्या आप जानते हो जब आप ATM से पैसे निकालते हो उस वक्त जो कैश बाहर निकलने की आवाज़ आती है वो रियल कैश की नहीं होती। उस आवाज़ को ATM मशीन में लगा एक छोटा सा स्पीकर निकालता है ताकि हमें ये सेटिस्फेक्शन मिल सके कि हमारे पैसे आ रहे हैं। नंबर 7, अगर आपको किसी ऐप में बार बार रेटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है और आप नहीं चाहते कि वो बार बार शो हो, ऐसा करने के लिए आपको रिमाइंड मी लेटर या फिर नो थैंक्स पे नहीं क्लिक करना है। आपको रेट पे दबाना है और उसी समय उस एप्लीकेशन को बंद कर देना है। ऐसा करने के बाद वो एप्लीकेशन आपको रेट करने को नहीं कहेगी। नंबर 6, क्या आप जानते हो जब हनी बी हमें काटती है उसके बाद वो खुद भी ज़िंदा नहीं रह सकती? दोस्तों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हनी बी हमें काटती है तो उसका स्टिंग हमारी स्किन में फंस जाता है, जैसा आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हो। और जब हनी बी अपने आप को अलग करने की कोशिश करती है तो उस स्टिंग के साथ ही उसके कुछ इंटरनल ऑर्गन्स भी निकल जाते हैं, जिसकी वजह से हनी बी की भी डेथ हो जाती है। नंबर 5, क्या आप ऐसे छाते के बारे में जानते हो जिसके ऊपर ये कैनोपी यानी कि जो शीट सा लगा होता है छाते के ऊपर, ये नहीं होता? आप जो अपनी स्क्रीन पे अम्ब्रेला देख पा रहे हो इसके ऊपर कोई भी कैनोपी नहीं है और इसे कहते हैं एयर अम्ब्रेला। दोस्तों ये एयर अम्ब्रेला हाई स्पीड हवा को छोड़ के कुछ इस तरह बारिश की बूंदों को डिफ्लेक्ट करता है जिससे वो हमारे ऊपर नहीं पड़ती। नंबर 4, शायद आप नहीं जानते होंगे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, गूगल और यूट्यूब जैसी ऐप्स चाइना में बैन हैं, लेकिन अगर कोई इन ऐप्स को सीक्रेटली चलाना चाहता है तो वो VPN का यूज़ करके ऐसा कर सकता है। नंबर 3, आपने ये ज़रूर नोटिस किया होगा जब आप व्हाट्सएप पे किसी को कोई फाइल डॉक्यूमेंट फॉर्म में भेजते हो तो उस पर कुछ इस तरह के नंबर लिखे हुए आते हैं, लेकिन क्या आप जानते हो हम इन नंबर से ये पता कर सकते हैं इस फाइल को कब और किस टाइम पे बनाया गया था। ये जो डॉक्यूमेंट फाइल आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो इसमें जो डैश से पहले वाले नंबर्स हैं उनसे हमें ये पता चलता है कि इस फाइल को किस डेट में बनाया गया है, और इस फाइल को 2021 में 5वें महीने की 11 तारीख को बनाया गया है। और डैश के बाद वाले नंबर से हमें टाइम का पता चलता है, यानी इस फाइल को 13:07 और 55 सेकंड्स पे बनाया गया है। नंबर 2, अगर आपने नई गाड़ी ली है या फिर आप गाड़ियाँ चेंज करते रहते हो और आपको जानने में दिक्कत होती है कि आपकी गाड़ी की फ्यूल लीड राइट साइड में है या फिर लेफ़्ट साइड में है, तो दोस्तों ये फैक्ट आपके लिए है। आपको सिंपली अपनी कार के स्पीडोमीटर की साइड में जो फ्यूल लेवल इंडिकेटर होता है उसमें आपको एक छोटा सा फ्यूल डिस्पेंसर का आइकन दिखेगा और उस आइकन के राइट या फिर लेफ़्ट साइड में आपको एक एरो देखने को मिलेगा। जिस साइड आपका ये एरो होगा उसी साइड में आपका फ्यूल टैंक भी होगा। नंबर 1, क्या आपको पता है जब हमारा पेट खाली होता है तो उससे कुछ इस टाइप की आवाज़ क्यों आती है? दोस्तों हम जब भी कोई खाना खाते हैं उसे हमारे पेट में डाइजेस्ट करने के लिए और आगे धकेलने के लिए कुछ इस तरह की वेव लाइक मस्कुलर कंट्रैक्शंस होती हैं। जब हमारा पेट भरा हुआ होता है तो हर 20 सेकंड के बाद ऐसी ही मस्कुलर कंट्रैक्शंस होती हैं।
लेकिन भरे पेट हमें इन कंट्रैक्शंस की आवाज़ इसलिए नहीं आ पाती क्योंकि हमारे पेट में मौजूद खाना इस आवाज़ को सोख लेता है। लेकिन जब हमारा पेट खाली होता है तो इन मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शंस की आवाज़ को सोखने के लिए हमारे पेट में कुछ नहीं होता, इसीलिए हमें खाली पेट की आवाज़ देखने को मिलती है। ठीक उसी तरह जैसे खाली रूम में हमारी आवाज़ गूंजती है। कुछ इसी तरह के ऑसम फैक्ट्स के साथ मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में।